अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही मौजूद बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि मेरे हर नए आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो व्यूअर्स हाजिर हैं आज की नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में हमारे साथ शामिल हैं एक बार फिर से मिस्टर राजा वसीम खान और इनके अलावा हमारे दूसरे साथी मिस्टर ज़मीर अहमद मीर और इनके साथ साथ दरियाए नीलम के किनारे हमारे मछियारे मिस्टर राजा आसिम खान, जो कि आपको बताएंगे कि कैसे मछलियां पकड़ी जाती हैं।